गुरु नानक पग पंकज बंदन पंकज बंदन सिमरो अंगद दुख निकन गुर अमर दास हृदय नित त्याओ राम दास गुरु गुण गाओ गुर विघ्नन के नाशक गुर हर गोविंद शुभ मत पर काशक श्री हर राय नमो का नमो का श्री हर कृष्ण मना बहो रे तेग बहादुर परम कृपाला श्री गुरु गोविंद सिंह विशाला तरो तरा पुन पुन शीसा जी पुन पुन शीसा बंदों बार बार जगदीसा जामे अमृत ज्ञान है माणिक भगत बैराग श्री गुरु ग्रंथ साहिब उदत बंदों कर अनुराग मेर करहो तृण ते मोहे जाए गरीब निवाज ना दूसर तो सो भूल शिमो हमरी प्रभ अपन भूलन हार कहाँ का मोसो कहाँ बुद्ध प्रभ तुष हमारी बरन सके मेहमा जो तिहारी हम ना सकत कर सिफत तुम्हारी आप ले हो तुम कथा सदा एकंकारा सतगुरु तेह प्रसाद सच होए वाहे गुरु जी की फतेह बिघ्न बिन सो वाहे गुरु जी की फतेह बिघ्न बिनाशन सोए वाहिगुरु साहिब जी
ਸ੍ਰੀ ਜੀਤੋ ਕੀ ਬਹੁ ਬਲਾਖਾ ਗੁਰਪਤ ਬਿਖੈ ਭਾਵ ਨਿਤ ਰਾਖਾ ਮਾਨੈ ਸਦਾ ਜਥਾ ਪ੍ਰਭ ਕਹਿ ਤਿਮ ਸੇਵਤ ਸਤ ਸੰਗਤ ਰਹਿ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਹਜ਼ੂਰੀ ਅੰਦਰ ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਜ਼ੋਰਾਵਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਧੰਨ ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਧੰਨ ਮਾਤ ਗੁਜਰ ਕੌਰ ਜੀ ਦੇ ਮਹਾਨ ਸ਼ਹੀਦੀ ਅਸਥਾਨ 'ਤੇ ਅਦਬ ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਸਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਪਵਿੱਤਰ ਜੀਵਨ ਕਥਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦੀ ਲੜੀ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੋ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਘਰ ਵੀ ਹੈ, ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਜੀਵਨ ਦਾਨ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਵੀ ਹੈ, ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆਨ ਦਾ ਵਿੱਦਿਆ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਵੀ ਹੈ, ਰੂਹਾਨੀਅਤਾ ਦਾ ਕੇਂਦਰ ਵੀ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਹਰ ਪੱਖ ਤੋਂ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਨੂੰ ਨਿਪੁੰਨ ਕੀਤਾ ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ, ਹਰ ਪੱਖ ਤੋਂ, ਔਰ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਆਪਣਾ ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਦੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਾਇਆ। ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਘਾੜਤ ਘੜੀ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਸਮਾਜਿਕ ਜੀਵਨ ਸੀ, ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਜੀਵਨ ਸੀ, ਬੌਧਿਕ ਤਲ ਸੀ, ਨੈਤਿਕਤਾ ਸੀ, ਹਰ ਪਹਿਲੂ ਤੋਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਸੁਨਿਆਰ ਦੇ ਗਹਿਣਿਆਂ ਵਾਂਗ ਕੁਠਾਲੀ 'ਚ ਪਾ ਪਾ ਕੇ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਸ਼ੁੱਧ ਕੀਤਾ, ਖਾਲਸ ਰੂਪ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਅਲੰਕਾਰਾਂ ਵਾਂਗ ਗਹਿਣਿਆਂ ਵਾਂਗ ਤਰਾਸ਼ ਕੇ ਸੁੰਦਰ ਸਰੂਪ, ਸੰਪੂਰਨ ਸਰੂਪ ਬਖਸ਼ ਕੇ ਅੰਦਰੋਂ ਅਤੇ ਬਾਹਰੋਂ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਰਕ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ। ਇੰਨਾ ਵੱਡਾ ਮਰਤਬਾ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਦਿੱਤਾ, ਹਾਂ ਖਾਲਸੇ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਮੇਰੋ ਓਤ ਪੋਤ ਸਾਗਰ ਬੁੰਦੇਰੋ, ਖਾਲਸਾ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਮੈਂ ਖਾਲਸੇ ਵਿੱਚ ਇੱਦਾਂ ਇੱਕਮਿਕ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਸਮੁੰਦਰ ਵਿੱਚ ਬੂੰਦ ਪੈ ਕੇ ਇੱਕਮਿਕ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਸੋ ਉਹ ਪ੍ਰਸੰਗ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਸੁਣਿਆ ਸਾਰਾ, ਵੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਜੰਗੀ ਵਿੱਦਿਆ, ਸ਼ਸਤਰ ਵਿੱਦਿਆ, ਘੋੜ ਸਵਾਰੀ, ਰਾਜਨੀਤੀ, ਔਰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਿ ਵਿੱਦਿਅਕ ਪੱਖ ਜਿਹੜਾ ਬੌਧਿਕ ਪੱਖ ਸੀ ਜਿਹੜਾ, ਉਹਨੂੰ ਬਾ ਕਮਾਲ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਵਿਕਸਿਤ ਕੀਤਾ। ਗੁਣੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ, ਵਿਦਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਲਿਆਂਦਾ, ਕਾਰੀਗਰਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ, ਵਧੀਆ ਕਿੱਤਾਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਲਿਆਂਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਸਾਇਆ, 52 ਕਿੱਤਿਆਂ ਦੇ ਲੋਕ ਉੱਥੇ ਲਿਆ ਕੇ ਵਸਾਏ, ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁਨਰਵਾਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਠਠਿਆਰ, ਲੁਹਾਰ, ਘੁਮਿਆਰ, ਸੁਨਿਆਰ, ਜਿੱਥੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇੰਡਸਟਰੀ ਡਿਵੈਲਪ ਹੋ ਸਕੇ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵੀ ਉਹ ਉੱਤਮ ਦਰਜੇ ਦੇ ਕਾਰੀਗਰ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਸਤਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀ, ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਿੱਚ ਨਿਪੁੰਨ ਸਨ, ਗੁਣੀ ਸਨ, ਉਹ ਸਭ ਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਉੱਥੇ ਵਸਾਇਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਗਸ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਖਾਲਸਾ ਪੰਥ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਤਿਆਰੀ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਬਿਰਤਾਂਤ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਪੰਨਿਆਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੀ ਸੁਰਤ ਨੂੰ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋੜ ਰਹੇ ਆ, ਔਰ ਜੋਈ ਕਰੀਏ, ਸਾਹਿਬ ਸਮੱਤ ਬਖਸ਼ਣ, ਆਪ ਸੰਗਤ ਅਸੀਸ ਦਿਓ, ਅੱਗੇ ਗੁਰੂ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਗੁਰੂ ਕੇ ਕੌਤਕ ਕਹਿ ਸਕੀਏ। ਪਿਆਰ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਕੇ ਜਪੋ ਜੀ, ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, ਫਿਰ ਸਿਮਰੋ ਜੀ, ਧੰਨ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਜੀਤੋ ਕੀ ਬਹੁ ਬਲਾਖਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਪਰਿਵਾਰਕ ਜੀਵਨ ਵੀ ਪ੍ਰਫੁੱਲਤ ਹੈ। ਵੇਖੋ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੀ ਰੱਬ ਨੂੰ ਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤੁਰੇ ਅਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿੱਤੇ, ਸਮਾਜ ਸੁਧਾਰਕ ਬਣੇ ਅਤੇ ਘਰ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਹ ਉੱਧਰ ਧਿਆਨ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜੇ ਬਹਿਰੂਨੀ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਰੀ
सिखां दी तैयारी कर रहे हैं, समाज में एक उच्चा दर्जा देना चाहते हैं, उत्थे नाल परिवारक जीवन वाल बड़ी तवज्जो है। गुरु के साहबजादे बाबा जीत सिंह, बाबा जुझार सिंह, बाबा जोरावर सिंह, वो नित खेलते ने महाराज जी वड्डियां नूं कोल बिठाते ने, ज्ञान विच वाधा हुंदा, सिख संगत आउंदी। माता जीतो जी ने एक बचन कहा सी हजूर ने, जे रब्बी खुशियां लैनियां ने संगत दी टहल करनी, मन नीवा रखना, सेवक बन के सिखां दी संगत दी सेवा करनी, सेवक बन के। जिन्ना निम्रता विच सेवा कमाओगे वाहिगुरु जपना, उन्नी रहमतां होणगियां, उन्नियां बख्शिशां होणगियां। तो धन माता जीतो जी, श्री जीतो जी की बहुत अभिलाखा, बहुत श्रद्धावान सन माता जीतो जी, बड़ी उच्ची सुरत दे मालक सन। जिहड़ी अवस्था असीं बाणी विच पढ़दे हां ना, गुरमुख आवै जाए निसंग, ब्रह्म ज्ञानी सद जीवै नहीं मरता वाली अवस्था, ऐसी अवस्था विच जूण वाले सन माता जीतो जी। हर वेले सेवा विच श्री आनंदपुर साहब तत्पर रहिंदे। माता गुजरी जी पोतियां दे नाल विगसदे, गुरमत दियां लोरियां दिंदे, माता सुंदरी जी अपने फर्जां नूं निभाउंदे। सो भाई संतोख सिंह जी जिक्र कर रहे कि माता जीतो जी शरदा प्रेम विच सदा प्रसन्न रहिंदे। गुरपत विखै भाव नित राखा, सिर दे साई दीन दुनी दे मालक धन गुरु गोबिंद सिंह सच्चे पातशाह गुरुपति हन। बहुत भावना, रूहानी भावना, संसारक रिश्ते दे फर्ज भी निभाउंदे ते रूहानी तौर ते सच्चे पातशाह हजूर नूं इष्ट जान के श्रद्धा भावना नाल माता जीतो जी सेव कमाउंदे। मनै सदा जथा प्रभ कहै, आग्या विच रहना, रजा विच रहना, सहो कहै सो कीजै, तन मनो दीजै, ऐसा परमर लाइए। एक सुहागण ने कंत दी खुशी किवें लैनी है, रब्बी राह ते तुरदे आ सोझी सन दित्ती, ते सब तो उत्तम गुण है रजा दे अंदर रहना। सो ये इन्नी भावना प्रीत विच जीण वाले भी मानै सदा जथा प्रभ कहें, जिमें गुरु स्वामी जी आखदे हुक्म दे अंदर माता जीतो जी जींदे। जिम सेवत सत्संगत रहै, तो इस तरह संगत दी भी सेव कमाउंदे जो गुरु साहब ने हुक्म कीता सी। संसारी तौर ते आदर सन्मान मिलना सुभाविक सी कि लोक परलोक दे मालक धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज दे जीवन साथन ने, पर गुरु साहब जी दा हुक्म सी कि संगत दे टहलुए बन के सेव कमाउणी। गुरसिखां दी सेव कमाओगे खुशी मिलेगी। तो माता जीतो जी रूहानी तौर दे उत्ते, आत्मक तौर दे उत्ते बहुत उच्ची अवस्था दे विच ने, गुरु साहब जी दे जीवन साथन ने। पर कमाल दी गल ये आ भी सारा माण सन्मान होण दे बावजूद सेवक बन के संगत दी टहल कमाउंदे। चतुरथ पुत्र जन्म को लीना, वाहिगुरु जी दी बख्शिश होई, धन बाबा फतेह सिंह जी दा आगमन होया, गुरु कलगीधर पातशाह जी दे ग्रह विखे चौथे सपुत्र ने जन्म लिया। बजी वधाई उम्र नवीना, बाल वरेस, बालक प्रगटिया, बालक जन्मिया, माता गुजरी जी नूं बहुत खुशियां संगत ने सांझियां कीतियां जी, बड़ी प्रसन्नता गुरसिखां ने जाहर कीती। थित एकादशी उत्सव कीतो, ये ओह जिहड़ियां उस वेले देसी महीने दियां तरीकां सन, आपो अपनिया विद्वाना दियां इत्थे इतिहासकारां दियां रावां ने। तो भाई संतोख सिंह कह रहे ने भी एक ते दस ग्यारह वो तरीक सी जिदन बड़ी खुशी मनाई गई। तीन पुत्र श्री जीतो के रे, धन माता जीतो जी दे ग्रह विखे तीन सपुत्रां दा आगमन होया, साहबजादा बाबा जुझार सिंह जी, बाबा जोरावर सिंह ते बाबा फतेह सिंह जी। माता साहिब कौर जी दी गोद विच खालसा पंथ नूं पाया, पंथ दी मां होण दा माण मिलिया, कुआरा डोला भी जिन्हां नूं इतिहास कहिंदा,
साहबजादा बाबा अजीत सिंह जी का आगमन जन्म जड़ा सी ओ माता सुंदरी जी की कुखों होया। सो सुभागी माता जीतो जी की कुखों तीन साहबजादियां ने शहीदां दी मां धन माता जीतो जी जी की कुख सफली होई कौम तो पंथ तो मजलूमा तो जुलम के नाश वास्ते धन माता जीतो जी की पवित्र कुख तो तीन शहीद पुत्र पैदा हुए साध संगत चावां नाल प्यार नाल जिन्हां नूं जन्म दिता जिन्हां दी परवरिश कीती माता गुजरी जी की देखरेख हेठ विकास होया ते फिर शहीदी वास्ते तैयार किया गुरु की संगत दे विच जीवन सफल करने लई धर्म दी लेखे लगन लई। सो धन माता जीतो जी की एड्डी देन है खालसा पंथ नूं साध संगत है जिन्हां नूं शहीदां दी मां होण दा सुभाग मिलिया। तीन अगन तन दिप्त मडेरे ये तीनों ही जिवें खालसा पंथ वास्ते अगन तन जिवें प्रगट जोत होण जिन्हां दा जीवन ते जिन्हां दे जीवन दी शिखर वह सिख वास्ते एक पंथ वास्ते एक दीवा है एक लाट है अग दे समान एक चानण है एक दिन खनाथे है ग्रह पत्ते बिंजी। शास्त्रां दे अनुसार तीन तरह की अग्नि का जिक्र होंदा एक अग्नि हवन कुंड नूं रचाउण वास्ते पूजा करन वास्ते प्रकाश करन वास्ते। सो भाई साहब जी ने तशबीह दित्ती एक सिंबल वरत्या अलंकार वरत्या भी इस जगत दे उत्ते रोशनी करन लई खालसा पंथ नूं चानण दिखाउण वास्ते जुलम दे अंधकार नूं मिटाउण वास्ते धन मां जीतो जी दे तीनों लाल वो तीनों तरह लोकी दे हवन करन वास्ते जग करन वास्ते अग्नियां प्रगट करदे सी ना ते माता जी ने संसार दे हनेरे नूं सोखण लई लुकाई दे जीवन नूं रोशन करन लई पुत्रां दी कुरबानी दे के उहनां दी चरबी दे खून पा के तीन अग्नियां जिवें बालियां तां कि जगत दे उत्ते रोशनी हो सके दुनिया दे उत्ते जुलम दा हनेरा मिट सके। ये प्यारी तशबीह भाई संतोख सिंह ने बड़े सुंदर शब्दां दे विच मां तिन्नों सुपुत्रां दे नाल ना तुलना कीती। मां प्रसथ अवन अवतरी सो तीजी ये तिन्ना अग्नियां दी तुलना जिहड़ी है जिहड़ी मैं बेनती कर रहा सी तरकन तुरकन तेज महद बन जोवा जिन्हें जिहड़ा तुरकां दे राज दा अंधकार सी ये तीन ज्वाला तीन जोत इदां दियां प्रगट होईयां जिन्हां दे सामने तुरकां दे राज दा अंधकार खत्म हो गया। इन अपराध दगद सो हुआ हाँ शहीदी हुई तिन्ना लालां दी ते तुरकां दे राज दा जिहड़ा तेज प्रताप सी इस गुनाह दे नाल दगद हो गया सड़ के सुआह हो गया। सिंगण के दारिद बढ़ सीत सिख पंथ दे दुख दलिद्र दूर हो गए शिगर गयो बहु बीत इदां दियां रहमतां होईयां इदां दे पुत जने जी मां जीतो जी ने जननी जने ता भगत जन कै दाता कै सूर नहीं ता जननी बांझ रहे काहे गवावे नूर। इदां दे सूरमे ते रूहानी ताकतां वाले धन बाबा जुझार सिंह बाबा जोरावर सिंह बाबा फतेह सिंह जी ऐसे लाल माता जीतो जी दी कुखों पैदा होए ते शिगर गयो बहुबीत मां सुंदरी को सुत सूरा धन माता सुंदरी जी दे सुपुत्र सूर में बली महाबली योदा लखां दे दलां नूं भाजणा पाउण वाले जिन्हां दी तुलना भाई संतोख सिंह ने समुंदर च मगरमच्छ दे नाल कीती है। साहिबजादा बाबा अजीत सिंह जी शस्त्रण की मिंदिया मैं पूरा गुरु साहब जी की बख्शिश दे नाल सतगुरां दी हजूरी च रह के बड़े ज्ञान वेता होए बड़े अध्यात्मक रूहानी ताकतां दे मालक होए ते शस्त्रां दी विद्या विच बाबा अजीत सिंह जी पूरे उतरे रण में अणगण तुरक प्रहारे पता नहीं किन्ने क वैरियां दा मैदाने जंग विच अणगण जिन्हां दी गिणती कोई नहीं जालमां दा बाबा अजीत सिंह जी ने संघार कीता जिन्हां दे सामने कोई दुश्मन टिक नहीं सी सकदा भावें लखां दा दल सी भजणा पै जांदियां सन। धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज दे ऐसे सपुत्र होए चार जिन्हां दे अंदर अध्यात्मकता जिन्हां दे अंदर बौद्धिक ज्ञान जिन्हां दे अंदर शरीरक बल जिन्हां दे अंदर युद्ध दी निपुणता
सब विद्या दे अंदर जिन्हां नूं संपन्न कीता चारों के स्वरूप दुत चारू। हाँ, सुंदरता बड़ी कमाल। ये जिक्र आता इतिहास के पन्नियां दे उत्ते कि धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज के लालां की सुंदरता बा कमाल सी। जड़ा एक बारी तकदा तो कदी अखां ना रजदियां, इन्नी सुंदरता सतगुरां दे लालां दे मुखड़े ते है। चतुर समात के मनो पहारू, चारे लाल समात दे जिवें जखीरे होण भंडार होण, चारों ही लाल अंतां दे समत वंत सन। दिन प्रशस्त्रण को अभ्यासा, शस्त्रां दा अभ्यास वड्डे लाल बाबा जुझार सिंह जी ते बाबा अजीत सिंह जी नूं, ये जंगी तैयारी, शहीद होण दी तैयारी। सतसंगत, दुनिया दे विच कोई ऐसे मापे होणगे जिहड़े अपने पुत्तरां नूं मरन की तैयारी करा रहे होण? जुलम दे नाश वास्ते, धर्म दे प्रचार प्रसार वास्ते, पाप का अंत करन वास्ते, मजलूमां दी रक्षा वास्ते अपने पुत्तरां नूं मौत लई तोरन की तैयारी गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी ने अपनी देखरेख विच शुरू करवाई। जिन्हां ने मौत वास्ते पिता नूं तोरिया सी शहीद होण वास्ते, तुसीं सीस कलम करवा सकते हो, उन्होंने पुत्तरां नूं तोरन की भी तैयारी आप करवाई। सुंदरता दी उह मूर्त हन, युद्ध विद्या दे विच निपुण, दोनों वड्डे लालां नूं कीता, विद्यावंत हन, समतवंत हन। दिन प्रति शस्त्रण को अभ्यासा, एक चाह पैदा किया भी तुसीं जुलम दे विरुद्ध लड़ना है, तुसीं अत्याचार दे विरुद्ध जूझना है। ये चाह धन गुरु गोबिंद सिंह महाराज ने अपने सपुत्रां दे अंदर पैदा किया। पित की आस मैं जिम दासा, हर एक सब तो वड्डा गुण सी चारे लालां दा, धन बाबा अजीत सिंह जी दा, धन बाबा जुझार सिंह, बाबा जोरावर सिंह, बाबा फतेह सिंह जी दा, कि वह सदा पिता जी की आग्या विच रहिंदे। सब तो वड्डा गुण जड़ा सी, एक संतान दा सब तो उत्तम गुण जड़ा है कि पिता जी की आग्या विच रहना, औलाद वास्ते, नेक औलाद वास्ते सब तो वड्डा सरमाया खजाना हुंदा मापिया की मुस्कुराहट। जिहड़ी औलाद अपने मापिया नूं खुशियां दिंदी है, मुस्कुराहटां दिंदी है, असीसां लैंदी है, समझ लो बहुत सरमाएदार है। तो जिहड़ी औलाद मापिया के हौके लैंदी है, हावे लैंदी है, उहदे तो वड्डी बदकिस्मत औलाद कोई नहीं। तो साहिब ने बाणी च सानूं समझाया, काहे पूत झगड़त हो संग बाप, जिनके जने बडीरे तुम हो, तिन तिन सो झगड़त पाप। है महा पापी औलाद है जिहड़े जन्म देने वालों तो आकी होके उन्हां नाल झगड़ा पाउंदी, आडा लाउंदी है। तो गुरु के लालां दी वड्डी वडियाई सी कि पित की आयस मैं जिम दासा। वह भी इदां नहीं सी विचरदे कि असीं गुरु गोबिंद सिंह जी दे पुत्तर हां, साडा वक्खरा अधिकार है, जिवें सेवक वरतदे ने आग्या विच हुक्म च, बाकी सिख सेवक आग्या का पालन करते, उन्होंने समान चारों लाल गुरु पिता जी की आग्या विच रहिंदे। रुत दूजे अपूर्ण होए, हाँ, इतिहास के पन्नियां नूं लिखते हुए भाई संतोख सिंह जी ने जिवें रुत्तां च रासां च वंडिया, वो कहिंदे दूसरी रुत्त पूरी होगी, हुण तीसरा जिहड़ा ये चैप्टर है इतिहास का वो मैं आरंभ करदा हाँ। कौ कथा पुन आगल जोई, अगली कथा फिर इस तो अगे की हुंदा। ये सी श्री आनंदपुर साहब दीआं रौनकां, जंगी तैयारी, विद्या दा कुंभ बनाया श्री आनंदपुर साहब नूं, दुनिया दे विद्वानां नूं उत्थे सद्या, गुणी लोकां नूं बुलाया, चारे लालां दा जन्म होया। इत्थों तक सारा बयान करके भाई साहब जी कहिंदे मैं अगे बयान करदा हाँ। दसों गुरुण के चरण मनाए, पर पहला मैं दसा गुरु पातशाहियां दे चरणां च अरदास करां, ते फिर मैं अगे लिखणा शुरू करदा। दसों गुरुन के चरण मनाए, भाई संतोख सिंह इतिहास के लिखारी, श्रद्धा इष्ट नूं नमस्कार करके फिर कार्य शुरू करना। मैं दसाई पातशाहियां दा ध्यान धरके सीस चुकाउंदा हाँ, जथा शक्त साहब द्यों सुनाए, ते फिर जिन्नी को मेरी समर्थ है। शब्द विद्वान कवि संतोख सिंह जी कहिंदे वी यथा शक्त, जिन्नी को मेरी समर्थ आया उन्ना को फिर मैं तुहानू दसदा सुणाउंदा हाँ। कमित सीरना सुसंग मैं
ਕੁਸੰਗ ਮੈਨੈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਹੁਣ ਇਹ ਕਾਵਕਤਾ ਦਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਨਮੂਨਾ ਅਤੇ ਵਿਦਵਾਨ ਦੀ ਵਿਦਵਤਾ ਦਾ ਪ੍ਰਗਟਾਵਾ ਵੀ ਹੈ। ਇਹਨੂੰ ਸਮਝਿਓ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਾਵਕਤਾ ਦੀ ਚਾਲ ਨੂੰ। ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕਮਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੇ ਮਾਲਕ ਜੀ, ਹੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਬੜਾ ਬੇਮੁੱਖ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਪ੍ਰਤੀਤ ਨਹੀਂ ਤੇਰੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਇਹ ਅਗਿਆਨੀ ਹੈ, ਇਹ ਬੇਸਮਝ ਹੈ, ਇਸ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਦੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਬੋਧ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਕਰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਵੀ ਇਹ ਮਨਮੁੱਖ ਹੈ, ਇਹ ਸਤਸੰਗੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਿਆ, ਇਹ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹੈ। ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਨਿਮਰਤਾ ਦੇ ਬੋਲ ਵੇਖਿਓ ਕਿੱਡੇ ਕਮਾਲ ਦੇ। ਮਾਣ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹਾਂ ਨੂੰ ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਾਂ, ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਮਾਣ ਤਿਆਗ ਕੇ, ਹੰਕਾਰ ਤਿਆਗ ਕੇ, ਵਿਦਵਾਨ ਗੁਣੀ ਕਵੀ ਉਹ ਆਪਣੇ ਵਾਸਤੇ ਸ਼ਬਦ ਕੀ ਵਰਤ ਰਿਹਾ ਵੀ ਹੇ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਸੀਰ ਨਾ ਸੁਸੰਗ ਮੈਂ ਕਦੀ ਸੋ ਸੰਗ, ਮਤਲਬ ਭਲੀ ਸੰਗਤ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਸੰਗ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿਰਤ ਅਤੇ ਸੁਕਿਰਤ, ਪੁੱਤਰ ਅਤੇ ਸੁਪੁੱਤਰ, ਸੰਗ ਅਤੇ ਸੁਸੰਗ ਮਤਲਬ ਉੱਤਮ ਸੰਗਤ। ਹੇ ਦਾਤਾ ਜੀ, ਮੇਰੇ 'ਚ ਔਗਣ ਬੜੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ 'ਚ ਗੁਨਾਹ ਬੜੇ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਸਿੱਖ ਜਦੋਂ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੀ ਕਮਾਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਹੇ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ, ਤੂੰ ਵੀ ਸਾਗਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਗਰ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਐਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਰਾਬਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਪਰ ਸਿੱਖ ਦੀ ਨਿਮਰਤਾ ਵੇਖੋ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ, ਹੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਤੂੰ ਵੀ ਸਾਗਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਗਰ ਹਾਂ, ਤੂੰ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਸਾਗਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਔਗੁਣਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹਾਂ, ਜੇਤਾ ਸਮੁੰਦਰ ਸਾਗਰ ਨੀਰ ਭਰਿਆ ਤੇਤੇ ਔਗੁਣ ਹਮਾਰੇ, ਤੂੰ ਗੁਣ ਸਾਗਰ, ਤੂੰ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਸਮੁੰਦਰ ਹੈ ਅਤੇ ਮੈਂ ਔਗੁਣਾਂ ਦਾ ਸਾਗਰ ਹਾਂ। ਮਹਾਰਾਜ ਤੂੰ ਮੇਰੀਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ, ਮੇਰੀਆਂ ਕਮੀਆਂ, ਮੇਰਾ ਘਟੀਆਪਣ, ਮੇਰੇ ਔਗਣ ਮੇਰੇ ਹੈ ਔਗਣ, ਤੂੰ ਗੁਣ ਸਾਗਰ, ਜਾਤਰ ਸਾਤਲ ਸ਼ਰਨ ਤੁਹਾਰੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਔਗਣਾਂ ਦਾ ਭਰਿਆ। ਭਾਈ ਸੰਤ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਬਚਨ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਮੇਰੇ 'ਚ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹ ਹੀ ਬੜੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਸਾਗਰ, ਮੈਂ ਔਗਣਾਂ ਦਾ, ਤੂੰ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਸਾਗਰ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਗੁਣੀ ਜਨ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸੇਵਕ ਬਣ ਕੇ ਵਿਚਰਨ ਵਾਲੇ ਸੀ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਕਦੀ ਬਰਾਬਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ। ਬੜੇ ਬੜੇ ਗੁਣੀ, ਬੜੇ ਵਿਦਵਾਨ, ਬੜੇ ਲਖਾਰੀ ਕਮਾਲ ਦੇ, ਨਿਪੁੰਨ ਵਿੱਦਿਆ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹਸਤ ਕਮਲਾਂ ਨਾਲ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਸਾਰੀ ਇਕੱਠੀ ਕਰਕੇ ਲਿਖੀ ਗਈ ਮਾਨਯੋਗ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ, ਅਤੇ ਕਿਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਲੋਕੋ ਆਇਓ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਮੱਥੇ ਟੇਕਿਓ। ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਮਨੁੱਖ, ਬਾਕੀ ਰੂਹਾਨੀ ਗਿਆਨ ਤਾਂ ਛੱਡੋ, ਦੋ ਅੱਖਰਾਂ ਦਾ ਵੀ ਚੱਜ ਨਾਲ ਗਿਆਨ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਆਉਣ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ। ਅਜੀਬ ਜਿਹੀ ਫਿਤਰਤ ਬਣ ਗਈ। ਬਹੁਤ ਦੁਨੀਆ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੋਗੇ ਜਿਹੜੇ, ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬੜੇ ਬੇਹੁਦਾ, ਪਸ਼ੂਆਂ ਵਾਂਗੂ, ਜਿਵੇਂ ਪਸ਼ੂ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਥਾਪੀ ਮਾਰ ਕੇ, ਲੋਕ ਹੇਠਾਂ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਪਸ਼ੂ ਦੇ, ਗਾਂ ਦੇ ਮੱਝ ਦੇ, ਅਤੇ ਐਨ ਪਸਮ ਕੇ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਇੱਦਾਂ ਬੜੇ ਨਿੱਠ ਕੇ ਮੱਥੇ ਟਿਕਾਉਣ ਵਾਲੇ ਜੀਵ ਸੜਜੇ ਜੇ ਕਹਿਣ ਵੀ ਭਾਈ ਅਸੀਂ ਔਗੁਣਾਂ ਦੇ ਭਰੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਸਾਗਰ ਕੋਲ ਚੱਲੀਏ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਤੁਲਨਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਕੇ, ਪ੍ਰਵਾਨ ਚੜ੍ਹੇ ਸਿੱਖ ਹਾਂ, ਅਪਰਾਧੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਹਾਂ, ਬੇਮੁੱਖ ਮੰਦਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮਾਨਯੋਗ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਜੀ। ਔਰ ਮੈਂ ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਦੁਨੀਆਂ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਸਰੂਪ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸੰਪਾਦਨ ਰੂਪ 'ਚ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਵਿੱਤਰ ਹਸਤ ਕਮਲਾਂ ਨਾਲੇ ਬਾਣੀ ਲਿਖੀ ਗਈ, ਸਰੂਪ ਵੱਜਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ, ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਪਰਾਧੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ, ਹਾਂ ਬੇਮੁੱਖ ਮੰਦਾ, ਹਾਂ ਮੈਂ, ਬੰਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਣ ਦੱਸਦਾ ਆਪਣੇ ਵੀ ਮੈਂ, ਮੂੰਹ ਸੁੱਜ ਜਾਂਦਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੇ 36 ਵਿਸ਼ੇਸ਼ਣ ਲਾ ਕੇ ਨਾਂ ਨਾ ਬੋਲਿਆ ਜਾਏ ਵੀ ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਵਡਿਆਈ ਬੜੀ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਤਾਂ ਸੋਭਾ ਬੜੀ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਸੋਭਾ ਖੱਟਣ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਪਰਾਧੀ ਗੁਨਾਹਗਾਰ, ਹਾਂ ਬੇਮੁੱਖ ਮੰਦਾ, ਚੋਰ ਯਾਰ ਜਵਾਰ ਹਮ ਪਰ ਘਰ ਜੋ ਹੰਦਾ, ਨਿੰਦਕ ਦੁਸ਼ਟ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਠੱਗ ਦੇਸ਼ ਠਗੰਦਾ, ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਮਦ ਲੋਭ ਮੋਹ, ਅਹੰਕਾਰ ਕਰੰਦਾ, ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਘਾਤੀ ਅਕਿਰਤ ਘਾਣ, ਮੋਹੇ ਕੋ ਨਾ ਰਹੰਦਾ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਥਾਂ ਜੋਗਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਨਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਰੁਲਦੇ ਹੋਏ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਦਿੱਤੀ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਰੁਲਦਾ ਫਿਰਦਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਮੋਹੇ ਕੋ ਨਾ ਰਹੰਦਾ,
सिमर मरीदा ढाडिया गुरसद बख्शन दा गुरु मेहरबान है। तुम पार सहाम लो मिल कंचन हुआ राम, मेरे है औगण तू गुण सागर जात रसातल शरण तुहारी है। तो भाई साहब जी की कमाल की बेनती है जी, मैं ये तो थोड़ा ध्यान जरूरी देना भी असी अपने आप में भी वेखीए तो अपने आले दुआले भी वेखीए। सिख का की धर्म है, जिमें ज्यों ज्यों फल लगता है तो रुख नीवा हों, ज्यों ज्यों सिख आत्मक तौर पर तरक्की करता त्यों त्यों वे निम्रता आती है। पर अज वो कहना मैं बाकी सिखा के बराबर बैठा, मेरी गद्दी उच्ची होवे, मैनू तो उदा ही मत्था टेको जिमें श्री गुरु ग्रंथ साहब नूं टेक दिओ। और उदा के कमले असी बने लैना लग गई साध संगत। सीरना सुसंग मैं महाराज जी, ये संतोख सिंह जड़ा है ना, इहदी बिरती उच्ची नहीं हुई, मैं बहुत गुनाहगार हाँ, मेरे बहुत औगण ने, तू दयालु पातशाह मेहर कर, मैं चंगी संगत विच बैठन जोगा नहीं महाराज, कदी मैं बैठा नहीं, मेल नहीं होया मेरा महाराज जी, मैं कदी संगत नहीं कीती चंगी। सीर मतलब बैठना, हिस्सा लेना, समा गुजारना। सीरना सुसंग मैं कुसंग मैं संतोख सिंह, ये पापी गुनाहगार कुसंगत वल जांदा है, सत संगत वल नहीं आता। रम्यो नित पापन मैं मिलियो कब धीर ना, मैं गुनाहां विच गलतान रहिंदा ते कदी मेरे अंदर ठम्मा धीरज टिकाओ नहीं आया, मैं ते बेचैन भटकता रहिंदा। एक एक अक्खर नूं ध्यान नाल सुनियो, ये छोटा जिहा बंद लिखिया, सीर ना सुसंग मैं कुसंग मैं संतोख सिंह, रम्यो नित पापन मो मिलियो कब धीर ना। महाराज जी मेरे च कोई गुण नहीं है, मैं कुसंगत विच गलतान, मैं सत संगत तो भटकया होया, मेरे अंदर कोई ठम्मा नहीं, धीरज टिकाओ नहीं, भटकण वाला हाँ महाराज मैं, मैं औगणा गुनाहां दा भरिया होया हाँ। धीर ना धरत काम लंपट कठोर, धीरज नहीं रखता मेरा मन, टिकाओ नहीं रखता, वाशनावां दे विच मन भटकण वाला है। पूर बोरियो मैं विकारण मैं भयो मन तीरना, मेरा मन हर वेले झूठ वाले पासे गलतान रहिंदा है, विकारां दे विच डुब्बिया रहिंदा है। भयो मन तीर, तीर मतलब सिद्धा, बड़ा वल छल करदा है मन, बड़े दे अंदर विंग टेढ़ पए होए आ, इह तीर वांग मेरा मन सिद्धा नहीं होया। तीना पछाण्यो तुम्हें दूर कर जान्यो प्रभु, दूजे तीर दा अर्थ है नेड़े, हे दाता जी तू नेड़े सी पर मैं तैनू पेखत चाखत कहीत अंधा, जरा महाराज ने हुक्म बख्शिया जै जै पेखों तह हजूर, दूर कतहूं ना जाई रव रहे आ सरबत्र मैं, मन सदा त्याई पर हुण मेरी बदकिस्मत की है, तीर ना पछाण्यो तुम्हें, तू नेड़े सी ते मैं मूर्ख ने कहा रब दूर ही रहिंदा कितें असमान ते रहिंदा, मेरे च औगण नहीं, मेरिया अखां नहीं खुलियां, मैं संगत विच नहीं बैठा, मैं वाशनावां विच, मैं काम विकारां च भटकण वाला, मेरा मन सिद्धा नहीं होया। तीर ना पछाण्यो तो मैं दूर कर जान्यो प्रभु, मैं तैनू नेड़े नहीं वेख सकिया महाराज, प्रभ नेर हूं ते नेरिया सदा, हे दाता जी मैं तुहानू दूर समझदा रहा। अपने उधार की विचारी ततबीरना, मेरा किवें भला होएगा ये मैं कदी सोच ही नहीं सोच सकिया। बीरना भगत भेख धारी हित नारी जिम, दो गुण होने चाहिए सी जां सूरमा ते जां भगत, ते महाराज जी मेरे च कोई भी गुण नहीं है, ना मैं बीर सूरबीर ते ना मैं भगत, ते मेरी ते हालत तो उहदे वर्गी है जिहड़ा निरप कन्या कै कारण है, कपया भेख धारी कामार्थी स्वार्थी, पर तू बख्शिंद बड़ा वाकी पैज सवार, जिहड़ा वाशनावां विच अन्ना होया अपने लब विच फसिया होया, भेख बना के अडंबर बना के दिखावा बना के नकली रूप बना के चलिया गया अपने आप नूं विष्णु साबित करन लई, ते जिद्दन विपता च फसिया ते हे वाहिगुरु जी तू उस पखंडी दी भी लाज रख लई, नाम दे सही तेरे सिखां महाराज जी साडी भी लाज रखियो, नाम भरियो नाम धरी की सही, मैनू लोकी चंगे माड़े नूं जिद्दां दे भी हैं तेरा कहिंदे आ लोकी,
लोकी कहिंदे आ गुरु के सिख ने महाराज ये सच्चे पातशाह जी अर्थ ये नहीं है कि मैं कौन हाँ, अर्थ यह है कि तू वड्डा जिदे करके लोग जानते हैं भी ये गुरु गोबिंद सिंह जी के सिख ने। इस वास्ते ये मेरी पत नहीं तेरी पत है, मेरे गुनाहों नूं कज्जी ते अपने बिरद की लाज रखी। मैनू लोग सिख कहिंदे नाम परियो, लोगों च प्रचलित मैं भगत गोबिंद का एला ए राखो पैज तुम्हारी। महाराज जी जिस तरह का भी हैगा आ जुड़दा तेरे चरणा नाल मेरा ना है, तेरा वजदा मैं तेरा, ते जे तेरा वजदा ते फिर हुण मेरी चंगियाई बुरियाई ना वेख पातशाह, ते मैनू पता मेरे च गुण कोई नहीं, पर लोकी कहिंदे आ भी तेरा है। इसलिए ढह के मैं यही गुजारिश करदा भी जिस तरह का भी हाँ, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे। खसमाना कर प्यारे प्रभ जी, खसमाना कर प्यारे, खसमाना कर प्यारे प्रभ जी, खसमाना कर प्यारे, खसमाना कर प्यारे प्रभ जी, खसमाना कर प्यारे, खसमाना कर प्यारे प्रभ जी, कर प्यारे। बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे, बुरे भले हम थारे। सीरना सुसंग मैं कुसंग मैं संतोख सिंह, रम्यो नित पापन मो, मिलियो कब धीरना, धीरना धरत काम, लंपट कठोर कूर बोरियो मैं बेकारन मैं, भयो मन तीरना, तीरना पछान्यो तुम्हें, दूर कर जान्यो प्रभु अपने उधार की बिचारी, तत्वीरना बीरना भगत भेखधारी, हित नारी जिम, जिमें इसत्री दे वास्ते एक भयो भेखधारी, कामार्थी स्वार्थी बाकी पैज सवारी, राखी पैज तैसे मेरी, हेरो तकसीर ना मेरे गुनाह ना वेख्यो, मेरे कर्म ना वेख्यो पातशाह, जिमें पापियां दी लाज रखी सी ना अपना सेवक जान के, गुण मेरे विच कोई नहीं पर अपने बिरद दी पैज रखो, मैं तुहाडे चरणा दा सेवक हाँ, इदां अरदास कीती सिख ने जी। भाई संतोख सिंह जी अगला अध्याय शुरू करदे, अगला चैप्टर शुरू करदे, कहिंदे मैं दसां पातशाहियां दा ध्यान धर के नमस्कार करदा, पर पहला मैं अपनी करतूत दसदा, अरदास कराउणी है जी। ते पुछो कादी अरदास कराउणी है, मैं इन्ने पाठ कीते है, मैं इन्ने दिन सेवा कीती है, मैं इन्नी माया दी अरदास कराउणी है, मैं इन्नी सेवा दी अरदास कराउणी है, मैं इन्ना दान कीता उहदी अरदास कराउणी है। भाई संतोख सिंह कहते मैं अरदास करन लगा भी मेरे औगुण बहुत ने, मैं तां अरदास करना, मैं कीता कख नहीं, मैं दिता कख नहीं, मेरे पल्ले कख नहीं है, पर मैं अरदास करना है। मिट के अरदास करना ते कुछ हो के अरदास करना, भी अरदासिया सिंह जी दस दिओ अरदास विच, ते अरदासिया भी मेरा वीर जिहड़ा उह गुरु नूं नहीं सुना रहा हुंदा, उह लोकां नूं सुना रहा हुंदा भी भाई साहब ने कमाल कर दित्ती, आ भी दित्ता, आ भी दित्ता, आ भी दित्ता, भाई साहब मंगता बन के आए कि भाई साहब दाता बन के आए, आ सिखी है सतसंग जी, विद्वान ने गुणी ने, अरदास करदे महाराज मेरे पल्ले कख नहीं, ना मैं भगत ते ना मैं सूरमा, ना मैं गुणी ते ना मैं सतसंगी, ना मैं धीरज वाला ते ना मैं सीधा साधा, पर तुसी जिवें रखी सी ना पापियां दी उवें रख लो महाराज, जैसे राखी भगत प्रहलाद की, जिवें तुसी अपने प्यारियां दी शरणायां दी रख दिओ, इदां महाराज जी साडी वी रख लो।
भाई संतोख सिंह जी ने निजी बेनती निजी अपने आप वालों इदा की थी। एको अंकार सतगुर प्रसाद वाहिगुरु जी की फतेह। श्री नानक अंगद अमर रामदास अर्जन। वाहिगुरु जी एक हन एक रस सारी कायनात विच व्यापक ने। आओ गुरु की बख्शिश लईए सतगुरु प्राप्त होण वाहिगुरु सानू। फतेह वाहिगुरु जी की है जिहदा खालसा आ। ते नाल क्या श्री नानक अंगद अमर रामदास अर्जन। धन गुरु नानक साहब। ध्यान धरिए सारे जिवें असीं अरदास करने आ। प्रथम भगौती सिमर कै गुरु नानक लई ध्याए। सुरत जुड़नी चाहिए सारे दसें पातशाहियां हाजर नाजर साढ़े नाल खड़ियां। सदा हजूर हाजर है नाजर। जै जै पेखो तैं हजूर। इदा अरदास करनी सिख ने इदा दे बोल ने अरदास दे जी। गुरु नानक लई ध्याए। फिर अंगद गुर ते अमरदास रामदास होए सहाए। अर्जन हर गोबिंद न सिमरों श्री हर राय। श्री हर कृष्ण ध्याई है जिस डिठे सब दुख जाए। तेग बहादुर सिमरिया घर नौ निध आवै ताए। सब थाई होए सहाए। इथों तक दसम पातशाह दे लिखे हुए बचन ने बाणी। इथों तक गुरु जरा पढ़ देना सब थाई होए सहाय। इथों तक फिर अगे सिखा ने अरदास के बचन घड़े कमाए। एवें नहीं लिख दते खोपरिया लुहाइया चरखियां चढ़े आरिया नाल चराए गए। एवें कविता दे बोल नहीं लिख दते। अज बड़े लोग लिख रहे हैं इदा दियां बराबरी करन वास्ते रीस करन वास्ते। पर सिखा ने अरदास कमाई है ते तां सिख इत्थे खड़ के बोलते हैं सतसंग। महाराज सच्चे पातशाह का ध्यान धरिया गुरु साहबाना का। श्री गुरु नानक गुरु अंगद साहब साहब गुरु अमरदास गुरु रामदास धन गुरु अर्जन देव हजूर जी का। हर गोबिंद हर राय गुर हर कृष्ण पग मन। मैं गुरु हर कृष्ण महाराज के चरणों का ध्यान धरदा। गुरु हर गोबिंद साहब गुरु हर राय साहब जी नमस्कार करदा। तेग बहादुर दसम गुर सबके चरण मनाए। धन गुरु तेग बहादुर पातशाह ते दशमेश पातशाह जी कलगीधर पातशाह जी साहिब गुरु गोबिंद सिंह महाराज जी दीन दुनिया के मालिक जी बबेक दे दाते जी मुरदियां नूं जवाउण वाले पातशाह गैरत दे दाते पुत्रां दे दानी सतगुरु जी। मैं तुहाडे चरणां दे विच सीस टिकाउंदा हाँ। रुत बरनो अब तीसरे जिम दैवी मिदताए। हुण तीजी रुत दा वर्णन। गुरु साहब जी ने लोकां दे मनां दे विचों भरम कढ़न वास्ते क्योंकि देवी देवतियां दा प्रभाव बड़ा सी। और सब तो वड्डी गल भी आनंदपुर साहब दे सामने वह स्थान सी जिथे लोकी बड़े जांदे सी। ते गुरु पातशाह जी ने एक तरस किया भी मानसिकता दे विचों भरम नूं कढ के धर्म का बूटा लाया जाए अकाल पुरख वाहिगुरु जी नाल जोड़िया जाए। तो सतगुरु जी ने सच उजागर किया भी भाई दुनिया के उत्ते किसी ने आके प्रगट हो के तुहाडी तकदीर नहीं बदलनी। करता पुरख वाहिगुरु जी का ध्यान धरो अंदर सूरम गति पैदा करो। अकाल पुरख वाहिगुरु जी नूं अंग संग जानो ते श्री साहब दे मुठ्ठे ते हाथ पा के जुलम का नाश करो। वाहिगुरु जी की कला तुहाडे राही वरतनी है। किसी देवी देवते ने असमान तो नहीं आना। वो महाराज ने फिर एक कौतक रचिया। ये सारा अध्याय उसके प्रथाए है भरम कट्टन वाला अध्याय कह सकेंगे इन असी। जड़ी झूठी आस्था से जग बैठा सी ना अज भी कई लोग कहते बोले बोले कोई उपरों आएगा ना उतर के फिर तकदीर बदल देगा। उपरों नहीं आना तुहाडे अंदर वो सारा कुछ गुरु ने रखिया सब दे हर सिख दे अंदर। अज भी आस रखते कुछ ने तो इतों तक भी प्रचार आ कोई अवतार आना है। कोई कहते बाबा जरनैल सिंह जी आ जाएंगे पता नहीं। हर सिख के अंदर साहब ने अपने पुत्रां दा खून निशावर करके ना वो जज्बा पैदा किया। असी ना करिए कोई उपरों कोई ताकत आएगी तो करेगी। तो ये भरम सतगुरु जी ने इत्थे निवारिया भी भाई किसी पूजा विधियां जुगतां आसन वो मंत्रां जंत्रां दे नाल किसी देवी देवते नहीं आना। जो बाणी का कथन है ना आपन हथियां अपना आपे ही। इन्ना आत्म विश्वास भरिया जिहड़ी करामात गुरु साहब ने वरताई उस मान तो देवियां उतारन वाली नहीं बल्कि मुरदियां दे अंदर जुरत भर के जिहड़े बचन कहे सी सवा लाख से एक लड़ाऊं वो दैवी शक्ति
ਅਸਮਾਨ ਤੋਂ ਉੱਤਰ ਕੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਲੜਨ ਜੋਗੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣੀ, ਬਲਕਿ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਸਿੱਖ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਦਾ ਕੀਤੀ। ਇਹ ਕਰਾਮਾਤ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵਰਤਾਈ। ਉਹ ਇਹ ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰਸੰਗ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਭਰਮ ਕੱਟਿਆ ਮਹਾਰਾਜ। ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਉਹ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਦੇ ਖੋਜਨ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਚਿਤਵਤ ਇਨਕੋ ਪਾਏ। ਬੜਾ ਭਰਮ ਸੀ ਕਈਆਂ ਨੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਗਿਆਨੀ ਗਿਆਨ ਸਿੰਘ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਤਵਾਰੀ ਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ 'ਚ। ਕੁਝ ਨੇ ਆ ਕੇ ਕਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਬੜੀ ਸਾੜ ਸਤੀ ਆਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਨੀ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰੋ। ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਗੁੰਮਰਾਹ ਕਰਕੇ ਲੁੱਟਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੜੇ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕਰੋ, ਕੋਈ ਆਏਗਾ ਤਕਦੀਰ ਬਦਲ ਦੇਵੇਗਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਮਨਾਂ 'ਚੋਂ ਭਰਮ ਕੱਢੇ ਜਾਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਖਾਲਸੇ ਦੀ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਘਾੜਤ ਘੜ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਰੰਚਕ ਮਾਤਰ ਵੀ ਖੋਟ ਰਹਿ ਗਈ ਤੇ ਉਹ ਖਾਲਸਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਰਗਾ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਖਾਲਸਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਬਣਾਉਣਾ, ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਕਿਸ ਮਿਆਰ ਦਾ ਹੋਵੇ, ਕਿਸ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਹੋਵੇ? ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵਰਗਾ। ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਓ ਉਹ ਕੁਆਲਿਟੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋਏਗੀ, ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਪਿਓਰਿਟੀ ਹੋਏਗੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ, ਇਕਦਮ ਸੁੱਧ, ਬਿਲਕੁਲ ਪਿਓਰ, ਖਾਲਸ। ਸੋ ਉਹ ਖੋਟ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਵਾਸਤੇ ਭਰਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਤੇ ਖਾਲਸਾ ਕਿੱਥੇ? ਖਾਲਸਾ ਖਾਸ ਕਹਾਵੈ ਸੋਏ ਜਾਂ ਕਹਿ ਹਿਰਦੈ ਭਰਮ ਨਾ ਹੋਏ। ਬੜਿਆਂ ਨੇ ਕਈ ਰਾਵਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ, ਮਾਨਸਿਕਤਾ 'ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਨਾ ਨਿਕਲਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਜਿੱਥੋਂ ਆਏ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਧਰਤੀ 'ਚੋਂ, ਜਿਹੜੇ ਬੇਸ ਵਿੱਚੋਂ, ਉਹਦਾ ਅਸਰ ਸੰਸਕਾਰਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਜਨਮਾਂ ਜਨਮਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਕੁੱਲਾਂ ਖਾਨਦਾਨਾਂ ਦਾ ਤੁਰਿਆ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਸੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਦੋਂ ਬਹੁਤਿਆਂ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਸੋਚਾਂ ਰੱਖੀਆਂ, ਕਈ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰੋਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੋਕ ਰੀਤਾਂ ਸੀ ਉਹ ਰੀਤਾਂ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ, ਰਿਵਾਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ, ਪਰੰਪਰਾਵਾਂ ਨੂੰ ਤੋੜਨਾ, ਦੁਬਾਰੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਾਓ ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਗੁਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਵੀ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤੇ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ। ਦਿਜ ਖੋਜਣ ਹਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰ ਚਿਤਵਤ ਅਨਕੋ ਪਾਏ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਲਿਆਓ, ਜਿਹੜੇ ਮਸ਼ਵਰੇ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਸੀ ਨਾ ਵੀ ਮੰਤਰ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਅਗਨੀ ਦੀ ਪੂਜਾ ਕੀਤਿਆਂ ਆਹ ਹੋਏਗਾ ਆਹ ਹੋਏਗਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਅਗਨੀ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਅਕਾਲ ਦੇ ਪੁਜਾਰੀ। ਆ ਅਕਾਲ, ਸਾਡੀ ਬਾਲੀ ਹੋਈ ਅੱਗ, ਸਾਡੀ ਜਗਾਈ ਹੋਈ ਜੋਤ, ਸਵੇਰੇ ਜਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਬੁਝਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਹਦੇ ਪੁਜਾਰੀ ਨਹੀਂ, ਇਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕਦੇ ਸੀ। ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਅਖੰਡ ਜੋਤ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਬੁੱਝਦੀ, ਜਿਹੜੀ ਕਦੀ ਵੱਧਦੀ ਘੱਟਦੀ ਨਹੀਂ, ਨਾ ਜਿਮੀ ਜ਼ਮਾਂ ਕੇ ਵਿਖੇ ਸਮਸਤ ਇੱਕ ਜੋਤ ਹੈ, ਨਾ ਬਾਢ ਹੈ ਨਾ ਘਾਟ ਹੈ ਨਾ ਘਾਟ ਬਾਢ ਹੋਤ ਹੈ। ਉਸ ਅਕਾਲ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੈ, ਨੂਰ ਹੀ ਨੂਰ ਹੈ ਜਿਹਦਾ, ਉਹਦੇ ਉਪਾਸ਼ਕ ਅਸੀਂ, ਅਗਨੀ ਦੇ ਨਹੀਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਲਿਆਓ ਭਾਈ, ਇਹ ਵੀ ਭਰਮ ਦੂਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੇ ਦਾਅਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਗੁਣਵੰਤ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਇੱਕ ਖਬਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਉੱਤਮ ਜੋਤਸ਼ੀ ਸੀ, ਬੜੇ ਉਪਾਅ ਦੱਸਦਾ ਸੀ ਉਹ ਵਿਘਨਾਂ ਤੋਂ ਨਾਸ ਕਰਨ ਦੇ, ਅਤੇ ਅਖਬਾਰ ਦੀ ਖਬਰ ਸੀ ਅੱਜ ਵੀ, ਅਤੇ ਕਰੋਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਨੂੰ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਦੇ ਉਪਾਅ ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਭਵਿੱਖ ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ, ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਵਕਤ ਆਇਆ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਭਵਿੱਖ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਮਰ ਜਾਣਾ। ਤੋ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅਕਲ ਦਿੱਤੀ, ਮਤ ਦਿੱਤੀ, ਵਿਵੇਕ ਬੁੱਧੀ ਦਿੱਤੀ, ਗੁਰਮਤ ਦਾ ਗਿਆਨ ਦਿੱਤਾ, ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਇਹ ਭਰਮਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪੈਣਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਕ ਨਾਟਕੀ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਇਸ ਭਰਮ 'ਚੋਂ ਕੱਢਿਆ ਸਾਨੂੰ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸੋਚ ਵੜੇ ਸੀ ਨਾ ਇਹ ਭਰਮ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਲਿਆਓ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰੋ। ਜਿਹੜੇ ਮੰਤਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੈਵੀ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਸਕਣ, ਮੱਖ ਮਿਸ ਕਰ ਬਹੁ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਲੀਨੇ ਬ੍ਰਿੰਦ ਬੁਲਾਏ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਵੀ ਯੱਗ ਰਚਨਾ, ਕੌਣ ਕੌਣ ਦੈਵੀ ਸ਼ਕਤੀਆਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇਗਾ? ਬੜੇ ਬੜੇ ਆ ਗਏ ਜੀ, ਖੀਰਾਂ ਖਾਣ ਵਾਲੇ, ਸੁੱਖ ਭੋਗਣ ਵਾਲੇ, ਪੂਜਾ ਦਾ ਧਨ ਲੈਣ ਵਾਲੇ, ਸਾਡੇ 'ਚ ਤਾਕਤ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ। ਸਭ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਤੋਟਕ ਛੰਦ ਧਨ ਦੇ ਘਨੋ ਸਭ ਸੰਗ ਭਨਿਓ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਿਆ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵੀ ਆਓ ਜੀ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਤੁਸੀਂ ਧਰਮ ਦੇ ਪੱਕੇ ਹੋ? ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਦਾ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਅਸੂਲ, ਮਾਨ ਮਰਿਆਦਾ, ਡਿਸਿਪਲਨ, ਸੰਚੇ 'ਚ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਢਾਲਿਆ। ਇਹ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਧਰਮ ਨੇ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇੱਕ ਸੰਚਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁਰਖਿਆਂ ਨੇ ਇੱਕ ਐਸਾ
विधि विधान बनाया, मान मर्यादा बनाई जिदे अंदर जीवन नू बन्निया जावे। सतगुरु जी ने सारे बुला के ना दिज भर बेपर सद के सारे आख्या कोई गल नहीं, धन खुला लो, खाण पीन लई खुला लो, तुसी कोई चिंता नहीं, पर आओ पहला तुहाडे अंदर किन्ना का धर्म है ये परखदे हाँ। मदेश मदेश मझा सुनियो, इम देश मदेश मझार सुनियो। बाकियों नूं पता लगा भी महाराज कोल बड़ा कुछ मिल रहा, खाण नूं बहुत कुछ मिलता। उत्थे साहब कहिंदे तुसीं धर्म दे दावे करदे हो, धर्म दा उपदेश कर दिंदे हो, लोकां नूं धर्म दा राह दसदे हो, आओ इकट्ठे हो ते पहलां तुहानूं परखीए तुहाडे च धर्म किन्ना कै। हुण लोभी जिहड़ा हुंदा ना मन लोभी, पैसियां करके भज्जण वाला, वो जिथे धर्म की हेठी हुंदे ही होएगी उत्थे भी भज्जा जाएगा, कोई चिंता नहीं, लिफाफा मिलना चाहिए। तो जे अखा सामने हुंदी भी होएगी तो भी बुल बंद कर लेगा, मेरा की जाता, मैं तो डंग टपाउणा आ। जदके साहब कहिंदे आ भी जे धर्मी है तो फिर बोल बोल सु धर्मी डिया, मोन कत धारी राम। तो वो सुन सुन के ना लालच भी बड़ा कुछ मिलता है। सब आन लगे बिपर कट्ठे होके, द्विज आगम बेर श्रुति बित जे, बड़े श्रुति ते सिमरती, बड़े पढ़न वाले, बड़े यादाश्त वाले, बड़े शास्त्रां दे ज्ञाता, बहुत बहुत गुणी ज्ञानी पंडित लोग आन लगे। बित भेद खड़न खड़कन के जित जे, हाँ छे तरह के ज्ञान के जेडे ज्ञाता सन, खट करमी ब्राह्मण सब पहुंचन लगे। सब सो मंत्रण ज्ञात तरह, बड़े मंत्रां दा ज्ञान सी उन्होंने जी, बहुत वड्डे वड्डे ग्रंथ उन्होंने याद सन, जिनको पाठ दे प्रसन्न करें। वो कहिंदे सी असीं ये मंत्र पढ़ के देवतियां नूं खुश कर लेंदे हाँ। हवनादिक रीत पछाणत है, हवनादिक हवन आदिक करने, अग दा कुंड रचना, उहदी पूजा करनी, मंत्र पढ़ने, ते असीं देवते धरती ते लै आंदे आं। इदां दे उह बिपर दावे करदे सी, सब पूजन कीमत जाणत है, सानू विधियां आउंदियां भी किवें पूजा पूजा करीदा, इदां दे उह माण दे भरे होए सन। प्रोग्रामन नवरज भेजिए, मारे कहन लगे सारे बुला के लियाओ नेड़े नेड़े, जो हैगे जड़े बड़े बड़े गुणी ज्ञानी ने ना विद्वान ने, बड़े दावे करदे भी सानू हवन करने आउंदे, सानू देवते बुलाउणे आउंदे आ, सब नू बुला के लियावो। निज नेर के दूरै जान लिए, निज नेर के दूरै जान लिए, भावे ओ नेड़े सन दूर सन सब नू सद्या। सब को बुलवाए आनंदपुरे, श्री आनंदपुर साहब बुलावे भेज के बुला ले, बहु आवत पेमेंट मेल करे, बड़ा मेला लग गया जी, बहुत सारे आ गए पेपर जेडे एक दू एक चढ़ते सी भी मैनू बड़ा ज्ञान है, मैं बड़े मंत्र जानता, मैं बहुत शास्त्रां दा ज्ञाता। बड़ा मेला इकट्ठा कर लिया सतगुरु जी ने। इस तो अगे की हुंदा, कल नू हजूर अपनी गोद विच हजूरी च बिठा के साड़ी सोझी च पाउण, भुल्लां बख्शणियां जी असीस देनी। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह। अचुत हे पार ब्रह्म, हे पूरन हे सर्वमह, हे संगी हे निरंकार, हे निर्गुण सब टेक, हे गोविंद हे गुण निदान, सदा विवेक, हे अपरंपर हर हरे, हे संता कै सदा संग, हे ठाकुर हों दासरो, निर्गुण गुण नहीं कोए, नानक दीजै नाम दान, आए प्रभ शरणागति, एक अखर हर मन बस्त, नानक होत निहाल, एक अखर हर मन बस्त, नानक होत निहाल, गुर जैसा नाहीं को देव,
गुर जैसा नाहीं को देव, गुर जैसा नाहीं को दे, गुर जैसा नाहीं को देव, जिस मस्तक भाग सो लागा सेवा, जिस मस्तक भाग सो लागा सेव, मस्तक भाग सो लागा सेव, जिस मस्तक भाग सो लागा सेव। वाहे गुरु जी का खालसा, वाहे गुरु जी की फतेह।